हम लोग अवैध मादक पदार्थ विक्रय केंद्र हों या फिर ऐसे होटल रेस्टोरेंट बार या नाइट बार हों जो कि पूर्णतः अनधिकृत हैं उन पर तो फोकस करके ये कार्रवाई हम लोग करते हैं आज येउर भाग में ये कार्रवाई हमने शुरू की है आप देख सकते हैं कि दो तरफ से ये स्ट्रक्चर इंडियन एयरफोर्स के स्थापना से से घिरा हुआ है और नेशनल सिक्योरिटी को भी ऐसे स्ट्रक्चर थ्रेट आप प्रदान करते हैं इसलिए कम्प्लीटली फोकस्ड अप्रोच रख के हम लोग ऐसे स्ट्रक्चर्स को निकाल रहे हैं यूर में आज दिन भर में आठ से दस बड़े लोकेशन का पर हम कार्रवाई करने वाले हैं और हमारी तीन चार टीमें पैरेलली ये कार्रवाई कर रहे हैं सर आदिवासियों ने जो आक्षेप लिया था वर्ल्ड कप के दिन जो गारवा होटल था उस पर थोड़ा कार्रवाई की गई विधायक जी ने भी उसके ऊपर आक्षेप लिया था क्या कुछ अब होटल की उसकी स्थिति अभी निश्चित रूप से यहाँ पर ट्रैफिक जाम हुआ था रात में वहाँ पे काफ़ी देर रात तक पार्टी चली चलती रही स्थानीय लोगों ने उस उसके आक्षेप भी लिया उसके विरुद्ध कार्रवाई की गई है और ऐसी घटना की पुनरावृत्ति ना हो इसके लिए थाना म्यूनसिपल कॉरपोरेशन निश्चित रूप से जो भी आवश्यक उपाय योजना है वो करेगी उस स्ट्रक्चर तोड़ने के बाद दोबारा अतिक्रमण किया जाएगा या फिर फिर से वहाँ पे उभारे जाएंगे वहाँ पे पुनः हम कार्रवाई करेंगे शेड्स को तोड़ने का जो आर्थिक खर्च है वो भी हम स्थापना मालिक इनसे वसूल करेंगे इसके अलावा आवश्यकता पड़ने पर एम आर टी पी के तहत या आई टी सी के तहत इनको बिना तो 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 भी रजिस्टर कराएंगे हम लोग खाना म्यूनसिपल कॉरपोरेशन स्थानीय जो रहवासी हैं उनके साथ हैं उनका उनके लिए कोई भी ऐसा ऐसी स्थापना ऐसा बार या होटल जो डिस्टरबन्स बनता है रात में डिस्टरबन्स जिसके कारण होता है या ट्रैफिक जाम होता है उससे मुक्ति दिलाने के लिए कॉर्पोरेशन हर कदम उठाते आहेत माननीय महोदय आणि तो काही आम्हाला आदेश दिले आहेत तो त्याच्या अनुषंगाने पोलीस प्रशासन पोलीस त्यांच्या मार्फत असे संयुक्तरीत्यांची सीट झाली या विजिट मध्ये आम्हाला देखील काही आयडेंटिफाई झाले आयडेंटिफाई आम्ही सगळ्या अशा स्तरावर केलं आहे प्रोहिबिटेड पदार्थ वापरतात किंवा अनधिकृत बांधकाम आहेत अशावर आज आज पुन्हा जोरदार कारवाई सुरू करण्यात आली वर्ल्ड कप दिवशी ज्या गारवा हॉटेलमध्ये मध्ये अनधिकृत कार्य कारवाई चालू होते त्यावरती आता दबंदूस करण्यात लोकांना आदिवासींना काय नशी आपल्या निश्चितच की मेसेज असा आहे की ज्या ठाणेकरांचे ठाणेकर ठाणेकर इथले आदिवासी बांधव आणि आपले जे बांधव आहेत तर यांना ठाणे महानगरपालिका मराठा शासन शासन सर्व आम्ही सोबत आहोत आणि त्यांच्या त्यांचे जे काही राईट्स आहेत ते पूर्णपणे अबाधित राहतील यासाठी प्रशासन त्यांना आस्वस्थ करतात हे बघा एक क्रायटेरिया आहे हे दोन क्रायटेरिया एक म्हणजे बँक सबस्टन्सेसची विक्री आणि दुसरं म्हणजे पब्लिक न्यूशन्स तर या दोन कॅटेगरीमध्ये जेवढे लांजेस बार रेस्टॉरंट आम्हाला सापडतील कारण की एक संयुक्त मोहीम आहे पोलीस आणि आम्ही दोघी संयुक्त मोहीम राबवत आहोत हो। संयुक्त आमची पाहणी झालेली आहे आणि ह्या दोन क्रायटेरियांचं जो उल्लंघन करत असेल त्यांच्यावर निश्चित कारवाई करण्यात येईल